हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे आप लोग? उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम बात करेंगे खर्राटे मारना। खर्राटा मारना, रात में सोते टाइम बहुत तेज़ आवाज़ आना नाक से मुंह से, ये एक बहुत ही गंभीर समस्या है अभी के दौर में। यदि इसको ठीक से इलाज नहीं करेंगे तो ये दिनों दिन समस्या बढ़ते जाती है। चलिए हम जानते हैं खर्राटा मारना या स्नोरिंग क्या होती है, क्यों होती है, इसके लिए कौन सी बेस्ट दवाई हम लेंगे। तो खर्राटे मारना इस होने का कारण क्या सब है, चलिए ये जानते हैं। तो होने का कारण ये क्या सब है, जैसे प्रेगनेंसी के दौरान ये दिक्कत ज़्यादा देखने को मिलता है और ख़ास करके ये तो मेल में बहुत ज़्यादा होती है। और एजेड पर्सन जो एवब 45 या 50 की एवब के हैं एज के, उनको ये देखने को ज़्यादा मिलेगी। जो पेशेंट ज़्यादा ओवेज हैं, बहुत ज़्यादा हैवी वेट के जो होते हैं, बहुत ज़्यादा मोटे पेशेंट जो होते हैं, उसमें ये देखने को ज़्यादा मिलती है ना। जिनको साइनस की दिक्कत है, जिनको नेजल पॉलिप की दिक्कत है, लंबे समय से सर्दी खांसी जुकाम की समस्या है, नाक बंद हो जाती है, टॉन्सिल की समस्या है, उस पेशेंट को ये देखने को ज़्यादा मिलती है। अब हम बात करेंगे पेशेंट आके क्या सब दिक्कत बताएगा। बोलेगा गला जाम लगती है, बहुत तेज जल्द मतलब खर्राटे की आवाज़ आती है, सो नहीं पाते हैं, सोते ही नाक बंद हो जाती है, गले में लगेगा छाती भारी भारी जैसे, सर में दर्द रहेगा। चलिए हम जानते हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है, कैसे इससे बचें। तो ये जनरली आप देखा गया है किसी भी तरह से यदि ऑब्स्ट्रक्शन कहीं ना कहीं हो रही है, वो भी एक कारण है होने का। या फिर आपकी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो आप सांस ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं, कहीं ना कहीं उस पैसेज में कई तरह ऑब्स्ट्रक्शन हो गई है, कोई तरह की ओवर ग्रोथ हो गई है, कोई तरह की सूजन हो गई है, कोई तरह की इन्फ्लामेशन हो गई है, कोई तरह की एलर्जी बन रही है बराबर, जिस वजह से वो क्या होती है, साउंड क्रिएट होती है, उसी को बोलते हैं स्नोरिंग हो रही है। तब ये हो गई है तो इससे हम क्या इससे बचें, चलिए ये जानते हैं। तो इसी तरह का नए वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल बने रहें। यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और बगल में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि इसी तरह के नए नए वीडियो हमेशा आपको मिल सके। चलिए अब हम आगे बात करेंगे ऐसी कौन सी दवा है जो आप होम्योपैथ में लेने से आप खर्राटे से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। सिर्फ 10-10 बूंद 2 बार लेंगे तो ये किसी भी तरह की खर्राटे से जो स्नोरिंग हो रही है, घड़घड़ाहट हो रही है, सो नहीं पाते हैं, यदि आपके बगल में कोई ऐसा इंसान सोया हुआ है तो वो आप उनके वजह से आपकी नींद डिस्टर्ब हो जाएगी, हमेशा बेचैन रहेंगे। तो हम जानेंगे ऐसी कौन सी होम्योपैथ में दवा है। तो इनके लिए बहुत ही कारगर दवाई है बना हुआ ओपियम 200 पावर में 2-2 बूंद करके 3 बार लेने से आपको स्नोरिंग से खर्राटे से बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। ये क्या करती है, आपकी गले में जो सूजन हो जाती है, नाक के अंदर जो पोस्टीरियर नेजल पैसेज में जो इन्फ्लामेशन होती है, उस पैसेज को क्लियर करती है। और इसके साथ एक और दवाई लेंगे जो आपको किसी भी तरह की दिक्कत को, सूजन को कॉम्बिनेशन से ठीक कर सकते हैं। इसका नाम है विजल कंपनी की WL45। WL45 45 नंबर लेने से उसका नाम ही है एंटी स्नोरिंग ड्रॉप, जो 10-10 बूंद करके 3 बार लीजिएगा। तो ये किसी भी तरह की खर्राटे से और वो जो पैसेज में इन्फ्लामेशन हो रही है, कोई भी तरह का ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है, किसी भी तरह की बाधा हो रही है, यदि आप बोल्ड हैं, किसी बुजुर्ग आदमी के लिए जो लंबे समय से चलते आ रहा है, तो उनको आप 10-10 बूंद करके यदि 3 बार दीजिएगा आधा कप पानी में। यदि लंबे समय से चलते आ रहा है, लंबे समय से एलर्जी हो रही है, तो उनको कंटिन्यू देना पड़ेगा। यदि आप एक्यूट में हैं, ओबेज पेशेंट हैं, कम ही समय से हो रही है, तो 10-10 बूंद करके 3 बार आधा कप पानी में दीजिएगा, तो कम ही समय में ठीक हो जाएगी। और कि जिस तरह के जो पेशेंट होते हैं, इस्नोफिल जिनका इंक्रीज बार बार होते रहती है, एलर्जिक समस्या बार बार बने रहती है, यदि छोटे बच्चे में भी, तो उनको आप 5-5 बूंद करके 3 बार दीजिएगा। ये आपको नेजल पैसेज की जो सूजन है उसको ठीक करेगा। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर जो भी एक्सचेंज हो रही है, जो भी ऑब्स्ट्रक्शन हो गई है, जो भी बाधाएं आ रही है, बार बार एलर्जिक समस्या हो रही है, नेजल पॉलिप हो रही है, उसको भी आपको ठीक करके देगा। इसी तरह के नए नए वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल बने रहें। यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और बगल में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि इसी तरह का नए नए वीडियो आपको हमेशा मिलते रहे। धन्यवाद।